إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب ان يحضرون اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم واذا قيل ان وعد الله حق والساعه لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعه ان نظن الا ظنا وما نحن بمستيقنين وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ وَقِيلَ الْيَوْمَ نَنْسَاكُمْ كَمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا وَمَا بَاكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُمْ مِنْ نَاصِرِينَ سورة الجاسیہ کی چند آیات میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہیں آیت 32 اور آیت 33 اور آیت 34 پچھلے درس میں ایک بات ہم ذکر کر رہے تھے کہ لوگوں میں سے کچھ وہ ہیں جن کا اللہ کی ذات پر بھی ایمان نہیں اور وہ مر کر اٹھنے کے بارے میں بھی کوئی یقین نہیں رکھتے کچھ لوگ وہ ہیں جن کا نظریہ یہ ہے کہ یہ دنیا ایسے ہی بنتی بگڑتی رہتی ہے مرنا کیا اور اٹھنا کیا جو دنیا میں آیا ہے جس طرح آ گیا اسی طرح چلا جائے گا یہ کوئی مخصوص نظام نہیں ہے ان کے نزدیک یہ ایک آٹومیٹک سسٹم ہے دنیا بنتی رہتی ہے بگڑتی رہتی ہے اور وہ گروہ جسے ہمارے یہاں عموماً دہریے کہا جاتا ہے دہریے جن کا قول اللہ رب العزت نے اسی صورت میں آیت نمبر 24 میں ذکر فرمایا ہے کہ وہ کہتے ہیں وَقَالُوا مَا هِيَا إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا نَمُوتُ وَنَحْيَا ہماری زندگی یہی ہے جس میں ہم موجود ہیں اور اسی میں ہم مرتے ہیں اسی میں ہم جیتے ہیں اس کے آگے کچھ بھی نہیں گویا کہ ان کے نزدیک جو کچھ بھی ہے یہی زندگی ہے مر گئے خاک میں مل گئے مر گئے پانی میں گل گئے مر گئے پرندوں درندوں کی پیٹوں میں چلے گئے اب کہتے ہیں کہ معاملہ ختم ہو گیا اس کے بعد اٹھنا کیا اٹھانا کیا نئی زندگی کیا ہم اس کو نہیں مانتے اور انبیاء کرام نے جب جب یہ نظریہ پیش کیا کہ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھایا جائے گا تو ہر قوم نے تقریباً یہ کہا کہ اگر مرنے کے بعد اٹھایا جا سکتا ہے تو ہمارے جتنے بڑے مرے ہوئے ہیں وہ نہیں ہمیں اٹھا کے دکھاؤ یعنی ہمارے باپ دادے جو فوت ہو گئے ہیں انہیں اٹھاؤ ہم دیکھیں کہ مرے ہوئے کو واقعی اٹھایا جا سکتے ہیں تو شاید کل کو ہمیں بھی اٹھایا جا سکتا اللہ رب العزت نے ان کی تردید فرمائی قرآن کریم میں کہ ہم نے تمہیں اس طرح کا کوئی وعدہ نہیں کیا کہ تم جب چاہو ہم مردے کو اٹھا دیں ہم جب چاہیں گے مردے کو اٹھا لیں گے مردے کو اٹھانا کسی کو دوبارہ زندہ کرنا ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں اللہ رب العزت کے لیے مردے کو اٹھانا کیا مشکل ہو سکتا ہے اتنی بڑی کائنات جس نے بنائی اتنی بڑی دنیا جو ہم دیکھ رہے ہیں
बल्कि हम सारी दुनिया देख नहीं पाते सारी जिंदगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बनाई है, वो चला भी रहा है। अब मरे हुए आदमी को उठाना उसके लिए क्या मुश्किल है? और फिर खास तौर पर जबकि ये जो कह रहा है कि मैं मर जाऊंगा, मिट्टी हो जाऊंगा, खाक हो जाऊंगा, खाक में मिलकर खाक हो गया, कैसा उठाना? इसे ये मालूम नहीं है कि ये जब दुनिया में आया इसका नक्शा, इसका नामो निशान तक नहीं था। जिस जात ने इसे दुनिया में भेजा है वो अगली दुनिया के लिए भी उसे उठा ले। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरतुल दहर, जिसका दूसरा नाम सूरतुल इंसान है, सूरतुल दहर में फरमाया है, हल अता अलल इंसान हीन मिन दहर लम यकुन शैअ मज़कूरा। क्या इंसान पर वो वक्त नहीं आया कि इसका कोई जिक्र ही नहीं था? ये दुनिया में नहीं था, इसके दुनिया में आने के अभी वसाइल भी नहीं हुए थे, मियां बीवी की शादी अभी नहीं हुई, जिन से इसने पैदा होना था और जिसकी पुश्त से अल्लाह ने उसे पैदा करना है अभी वो भी पैदा नहीं हुआ। आप अंदाजा करके देखें। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि तेरा तो दुनिया में जिक्र तक नहीं था, हमने तुम्हें दुनिया में भेज दिया, दुनिया में ले आए, तुम्हारी तखलीक कर दी, अब तुम्हारा नक्शा मौजूद है, तुम्हारी शक्लो सूरत अब देखी वाली हो गई, अब तुम्हें दोबारा बनाना क्या मुश्किल? अल्लाह ने फरमाया कि हम उठाएंगे, लेकिन हमने उसका एक वक्त मुकर्रर कर रखा है, क़यामत का दिन, महशर का रोज, और महशर के मैदान में उठाए जाएंगे, खड़े किए जाएंगे, अदल व इंसाफ का तराजू कायम होगा और अल्लाह रब्बुल इज्जत इनसे जिंदगी का हिसाब लेगा कि तुमने जिंदगी में क्या क्या कुछ किया, क्या कर दिया है। वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मारूफ है, आप इरशाद फरमाते हैं, ला तज़ालु क़दमा अब्दिन हत्ता युसअला अन अरबा। आदमी के पांव महशर के मैदान में अपनी जगह से हिलने नहीं पाएंगे जब तक कि उससे चार चीजों के बारे में सवाल न कर लिया जाए। और वो चार चीजें क्या होंगी? अन उम्र ही पूछा जाएगा कि तुम्हें 60, 70, 100, 200, 1000 साल उम्र दी थी, क्या किया? उस उम्र को कहां लगाया? वह अन शबाब ही दूसरा सवाल होगा कि तुम्हारी उस सारी जिंदगी के दरमियान में एक ताकत वाला हिस्सा आया था जिसको जवानी कहते हैं, उस जवानी को कहां गवाया? जवानी को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान करीम में खास हैसियत दी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मौका मौका या माशर शबाब, ए नौजवानों, ए नौजवान लोगों के तबका। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह काफ में अस्हाबे काफ का जिक्र, फितियतुन आमनु बिरब्बिहिम, कुछ नौजवान थे जो दीवानगी छोड़कर अपने रब पर ईमान ले आए। हमने तो वो जुमला रख लिया ना, जवानी दीवानी होती है। अल्लाह ने फरमाया कि वो फितियतुन नौजवान थे, आमनु बिरब्बिहिम, वो अपने रब पर ईमान ले आए। गोया जवानी के आलम को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान करीम में अगर वो सही तरीके से गुजरे तो बड़ी तारीफ की, और अगर कोई दीवानगी में आकर जवानी को जाया कर बैठे तो उसे महशर के मैदान में इसी सवाल का जवाब देना होगा कि तुम्हें जवानी दी, तुम जवान हुए, ताकत थी, नेकी कर सकते थे, लेकिन की नहीं, वजह क्या? ये जितनी उम्र दी जाती है इसका बाकायदा सवाल होगा, जवानी का सवाल होगा, इल्म का सवाल होगा कि तुम्हें इल्म दिया गया, तुमने उस पर कितना अमल किया, और माल के बारे में सवाल होगा कि तुम्हें माल दिया था, उस माल को किस तरह कमाया। हमारी तय करदा जो हदूद हैं, जो पाबंदियां हैं, उन पाबंदियों में रहते हुए कमाया या अपनी मर्जी से लूट खसूट, चोरी चिकारी, रिश्वतस्तानी, सूदखोरी,
जैसे भी पैसा इकट्ठा हुआ वैसे ही करते रहे या हमारे कवायद के मुताबिक उसको जमा किया। पैसा जमा करने में कोई रुकावट नहीं, इस्लाम ने पैसा जमा करने से मना नहीं फरमाया। इस्लाम दीन फितरत है, पैसा इंसानी फितरत में दाखिल है, पैसे की मोहब्बत इंसान की तबीयत में पाई जाती है। मैं कई मरतबा कहता हूं छोटे से बच्चे के हाथ में नोट पकड़ा दें फौरन झपड़ लेगा, पकड़ लेगा, अब उसे कहो वापस ले नहीं दे, लगता है कि अभी होश भी नहीं होती, अभी यह भी मालूम नहीं कि यह कागज का पुर्जा किस काम आ सकता है, लेकिन पकड़ लिया तो पकड़ लिया। और जैसे जैसे आदमी बढ़ता है ये हवस बढ़ती चली जाती है, प्यार बढ़ता चला जाता है पैसे से, और जैसे जैसे आदमी बूढ़ा होता है चाहिए तो ये कि प्यार खत्म हो जाए, क्योंकि हमारा थोड़ा वक्त रह गया, हमारी जिंदगी की असर हो गई, सुबह सारी गुजर गई, दोपहर सारी गुजर गई, अब असर हो गई, और सूरज के गुरूब होने के जाकर क्या करूंगा लंबे चौड़े पैसे। आप आजमा के देखिए, जितना बूढ़ा होगा उतना ही हवस परस्त ज्यादा होगा, जवान छोड़ देगा लेकिन बूढ़ा छोड़ने को तैयार नहीं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसके दिल में ये दौलत की मोहब्बत डाली हुई है और वो रहेगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये सारे सवालात पूछने हैं कि दौलत कहां से कमाई, कमाओ जरूर जितनी चाहो कमाओ। हजरत उस्मानी गनी रज़ी अल्लाह अन्हु गनी मालूम है, सहाबा इकराम में से मालदार तरीन शख्स, और उनके गनी होने का और अल्लाह की राह में खर्च करने का अंदाजा ये करें कि आज भी आप खबरें पढ़ रहे होंगे मदीना मनवरा में आज भी हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु के नाम का बैंक में अकाउंट मौजूद है। उनके उस सदका जारिया से जो आमद आती है वो पैसा मौजूद है, और हरमैन शरीफैन की खिदमत में वो पैसा खर्च हो रहा है। हत्ता के जबले उमर, ये जो बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है हरम के सामने मक्का मुकर्रमा में जो नई बिल्डिंगें बनी दारुल तौहीद के पीछे, जबले उमर में हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के पैसे का हिस्सा शामिल है, उस प्रोजेक्ट में उनका शेयर मौजूद है। ये क्यों है? क्योंकि अल्लाह की राह में उन्होंने खालिसतन लिवजहिल करीम अल्लाह की रजा की खातर खर्च किया। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसे इस तरह महफूज किया कि 1450 साल गुजर गए हैं, वो पैसा अब तक रोलिंग में। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि पैसा कमाओ नहीं, लेकिन जो पैसा कमाने के लिए पाबंदियां हैं आदाब हैं उनका ख्याल रखो। पैसा कहां से कमाया और पैसा कहां पे लगाया, ये उसी सवाल के जिम्मन में ये आएगा कि तुम्हें पैसा लगाने के लिए भी जगह बताई थी, कहीं हराम और नाजायज जगहों पे तो पैसा खर्च करके नहीं आए, कहीं इसराफ में कहीं तबजीर में और फजूल खर्ची में अपना पैसा तो नहीं बहा के आ गए। और इसराफ और तबजीर का फर्क मालूम है, अगर जायज जरूरत हो और जरूरत से ज्यादा पैसा खर्च कर दें तो यह है इसराफ, उर्दू में यह भी फजूल खर्ची है, और अगर नाजायज जगह पर पैसा खर्च करें तो चाहे एक हलाला एक पैसा ही क्यों ना खर्च करेंगे वो तबजीर है, और ये वो फजूल खर्ची है जिसे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने शैतान के और शैतान के भाइयों का काम करार दिया। वला तुबज़िर इन्नल मुबज़िरीना कानू इख्वान शयातीन, फजूल खर्ची मत करो, नाजायज जगह पर पैसा मत खर्च करो, क्योंकि ये काम करने वाले शैतानों के भाई हैं। कमाओ जायज तरीकों से, लगाओ जायज तरीकों में, दौलत कमाने की इजाजत और अपनी मर्जी से खर्च करने की इजाजत, लेकिन इस्लाम ने जो कुछ पाबंदियां लगाई हैं उन पाबंदियों और आदाब का ख्याल रखते हुए। लेकिन वो ये कहते थे कि नहीं,
ये सारा कुछ ऐसे ही बनता है, ऐसे ही खत्म हो जाता है, कोई हिसाब नहीं, कोई किताब नहीं, कोई जजा नहीं, कोई सजा नहीं, कोई क्यामत नहीं, कोई महशर नहीं, उन लोगों का ये इनकार। वकालू मा हया इल्ला हयातुना दुनिया नमूतु व नहया, ये दुनियावी की जिंदगी जो है यही जिंदगी है, इसी में हम जीते हैं, इसी में हम मरते हैं, मामला खत्म। और कहते हैं वमा युहलिकुना इल्ला दहर, और हमें सिर्फ जमाना हलाक करता है, यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से हलाक करने का इंतजाम कोई नहीं। मलकुल मौत इज़राइल, अल्लाह का मुकर्रर करदा फरिश्ता, कहते हैं नहीं, हमें जमाना ही पैदा करता है, जमाना ही मारता है, हम ऑटोमेटिक बनते हैं, ऑटोमेटिक मर जाते हैं, और ये है दहर। और इस आयत से मुतल्लिका पिछले दर्स में मैंने जिक्र किया था कि एक पार्टी वो है जो कहते हैं कि 36,000 साल के बाद हर चीज अपनी असल जगह पर लौट कर आ जाती है, ये एक सर्कल है, और सर्कल को अरबी में दौर कहते हैं। उन लोगों को कहा गया दौरिया, घूम फिर के वही आ जाते हैं दौरिया। उस दिन मैंने शायद ये भी जिक्र किया था, ये पुलिस वाले जो करते हैं इनको भी कहते हैं दौरिया, दौरियातुल अमन, मुल्क में अमनो अमान कायम रखने वाली पुलिस। कुछ दौरिया हैं, कुछ दहरिया, इनका आखिरत पर ईमान नहीं, और ये वो हैं जिनका कुल्ली तौर पर ईमान है, कहते हैं कि ऐसा कुछ है ही नहीं, और हमारा कोई गुमान तक भी नहीं है कि मरने के बाद उठाया जाएगा। इन्हुम इल्ला यज़ुन्नून, अल्लाह ने फरमाया कि ये वमा लहुम बिज़ालिका मिन इल्म, उन्हें इस बात का कोई इल्म नहीं है, वो जो इनकार कर रहे हैं किसी इल्म की बुनियाद पर नहीं, किसी दलील की बुनियाद पर नहीं, महज अपनी हवस के ताबे होकर ये कहते हैं कि नहीं, जो कुछ है दुनिया में करो, कोई मरना, कोई उठना, कोई कुछ नहीं होगा। अल्लाह ने फरमाया इन्हुम इल्ला यज़ुन्नून, ये वो अपने जन से, अपने गुमान से कह रहे हैं, कोई इल्मी बुनियाद उनके पास नहीं है। इन लोगों का अंजाम बद से बदतरीन अंजाम होगा, लेकिन कुछ लोग वो हैं कि वो इन्हीं की टाइप के हैं, इनके बिल्कुल करीब करीब हैं, लेकिन उनके यहां थोड़ा सा गुमान है कि शायद शायद कोई पैदा दोबारा दुनिया में लाए जाने या कब्र से निकाले जाने और मस्जिद के मैदान में ले जाने का सिलसिला हो, उनके बारे में अल्लाह ने फरमाया वइज़ क़ीला, और जब कहा जाए इन्ना वादल्लाहि हक्कुन, अल्लाह का वादा क़यामत का आना बरहक है, वस्साअतु ला रैबा फीहा, और क़यामत के आने में कोई शक नहीं है, वो यकीनन आएगी। कुल तुम मा नदरी मस्साअत, तो उस वक्त तुमने कह दिया कि वो क़यामत क्या है, तुमने साफ उसका इनकार कर दिया था। और इन नज़ुन्नु इल्ला ज़न्नन, कहते हैं कि हम सिर्फ गुमान रखते हैं कि शायद कोई क़यामत होगी, गुमान रखते हैं कि आगे वाली कोई जिंदगी होगी, वमा नहनु बिमुस्तैक़िनीन, हमें कोई यकीन नहीं है, हमें यकीन नहीं है, महज एक छोटा सा गुमान है, लेकिन उस यकीन के ना होने और गुमान के गालिब होने का नतीजा ये है कि जो करतूत और जो बदकिरदारी उन लोगों की है जो आखिरत का इनकार करते हैं, उसी की लाइन में, उसी लाइन में ये भी चले जाते हैं और गुनाहों में लत पत जिंदगी गुजारते हैं। वह बदाल हम सैयाद मा अमलू, और उन पर अपने आमाल की बुराइयां खुल गईं। आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने शर्माया, क़यामत का दिन आ गया जिसका वो इनकार करते आ रहे हैं, वो दिन आ गया, और यकीनन इनके बातों के बातें करने से वो दिन थोड़ा रुक जाएगा, वो तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुकर्रर किया हुआ है, वो आएगा। ये इनकार की पोजीशन में है और क़यामत का दिन आ गया, वा बदा लहुम सय्यात मा अमलू, और उनके आमाल की बुराइयां खुल गई, यानी जो बद किरदारियां, बद फेलियां, दुनिया में बुरे करतूत सरंजाम देते रहे, अल्लाह ने फरमाया कि वो सारे इनके सामने खुलकर आ गए। वह हाक
का वह हाका बेहिम मा कानू बेयताजून, और इन्हें घेर लिया किसने क्यामत के दिन, इन्हें घेर लिया किसने मा कानू बेयताजून अजाब क्यामत में, क्यामत के दिन जो अजाब दिया जाएगा ये लोग उसकी पकड़ में आ गए। ये पहले से इनकार करते आ रहे हैं कि क्यामत कोई नहीं, मरने के बाद उठाया जाना कोई नहीं, क्यामत कायम हो गई। अब इनकी आंखें खुल गईं कि ये तो वाकई काम हो गया, और सिर्फ क्यामत कायम नहीं वाकईतन इनके अमाल के अमालनामे खोल दिए गए। वह बदा लहुम सय्यातु मा अमिलू, जो बुराइयां ये दुनिया में करते गए वो सारी की सारी बुराइयां खुलकर इनके सामने आ गई। वहा का बेहिम्मा कानू बेयस्तहजिऊन, और इन्हें उसने घेर लिया उस क्यामत ने जिसका ये इनकार करते थे, जिसका ये मजाक उड़ाते थे, मजाक उड़ाते कि ये कैसे होगा कि दोबारा जिंदा हो, आदमी मरकर मिट्टी हो जाए, आदमी मरकर खत्म हो जाए, नामो निशान मिट जाए, किसी को कब्र ही नसीब ना हो। बड़ी बड़ी चालें, बड़ी बड़ी दलीलें, कहते हैं कब्र ही नसीब नहीं हुई, कीड़े मकोड़े परिंदे और दरिंदे खा गए, पानी में गल सड़ गया, आग में जला दिया गया, आग को खाक राख को उड़ा दिया गया। कहते हैं कि ये कैसे दोबारा उठाया जाएगा, लेकिन जब अपने सामने क्यामत को देख लेंगे कि ये हमें खड़ा भी किया गया, हिसाब किताब भी शुरू हो गया, तो उस वक्त कहेंगे कि हम तो गिरे गए। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया वहाका बिहिम मा कानू बिही यस्तहज़िऊन, और वो जिस बात को, जिस मौजू को, जिस क्यामत को वो मजाक में उड़ा रहे थे उसने उन्हें बिलाखिर घेर लिया। वकीला, और क्यामत के दिन अब उन्हें कहा जाएगा, वकीला और कहा गया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कीला का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया, कहा गया यानी ये इतना यकीनी मामला है कि गोया के हो चुका है। एक मामला अगर हो चुका तो क्या उससे इनकार करना मुमकिन होता है? हमने देखा ये काम हुआ है, एक काम हमने अपनी आंखों से होते देखा, उसका इनकार करना मुमकिन नहीं रहता कि भाई हमने तो अपनी आंखों से देख ली। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया वकील अल यौमा, और आज यानी क्यामत के दिन उन्हें कहा जाएगा क्या, ननसाकुम कमा नसीतुम लिकाअ यौमिकुम हाजा, जिस तरह तुमने आज तक इस दिन की मुलाकात का इनकार किए रखा, तुम इस दिन को भूल गए, आज हम तुमको भूल जाए, तुमने इस दिन को बुला दिया, हम अब तुम्हारे करतूतों के नतीजा में तुम्हें जहन्नम में फेंकेंगे और हम भूल जाएंगे, तुम्हें छोड़ देंगे। अब यहां लफ्ज़ निसियान आया है कि हम भी भूल जाएंगे, और ये भूल जाना ये ऐब है, और अल्लाह रब्बुल इज्जत हर किस्म के ऐब से पाक है। ये बात एक दिन मैंने पहले भी थोड़ी सी जिक्र की थी, अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ किसी ऐब का मंसूब करना भी जायज नहीं, वो तो तमाम अयूब से पाक है, मुनज्जा है, लेकिन महज कह देना ये भी मना है। अब भूल जाना ये ऐब है या नहीं, इंसानों में पाया जाता है, कोई बात पढ़ी भूल गया, सुनी भूल गया, और इंसान का तो लफ्ज ही कहते हैं अल इंसानो मुरक्कब मिनल खता एवं निसियान, इंसान तो खमीरा है, मुरक्कब है, किसका, अल खता एवं निसियान, निसियान और इंसान है ना मिलता जुलता भी, निसियान इंसान, इंसान खता का पुतला और भूल जाना, भूल और खता का मुरक्कब है इंसान, ये भूल जाता है, ये ऐब है और इंसान में मौजूद है, और अल्लाह रब्बुल इज्जत हर किस्म के ऐब से पाक है। लेकिन यहां अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे हैं अल यौम ननसाकुम कमा नसीतुम, आज हम तुम्हें भूल जाएंगे जिस तरह के तुमने इस दिन को, कमा नसीतुम लिखा अयोम तुम हाजा, जिस तरह के तुमने इस दिन की मुलाकात को बुलाया। अल्लाह रब्बुल इज्जत का भूल जाना
वो हमारे भूल जाने जैसा नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत आदमी को उसके गुनाहों के नतीजा में जहन्नम में फेंकेगा और नजरअंदाज कर देगा कि आप हमें इसकी तरफ तवज्जो भी नहीं देना, गोया के उसके गुनाहों की कबाहत इतनी है कि अल्लाह उसे अब दोबारा तवज्जो भी देने के लिए तैयार नहीं। फरमाया जहन्नम में फेंकेंगे और तुम्हें हम भूल जाएंगे। और ये लफ्ज हम भी कभी कभी गुस्से में इस्तेमाल करते हैं या नहीं? हम भी जब कभी लड़ाई करते हैं, कल तुम्हें जरूरत पड़ेगी तो आओगे, कहते हैं हम भूल जाएंगे आज के बाद कि तुम कौन, और मरते तक उसे भूलेंगे नहीं। लेकिन ये इंसानी मामला, इंसान में भूल है, इंसान को पड़ा हुआ सबक भूल जाता है। जो बातें इसके और इसके दीगर लोगों के माबैन होती हैं वो भूल जाती हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत को कोई चीज भूलती नहीं। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस बात को कुरान करीम के बाद दीगर मकामात पर भी जिक्र फरमाया, फरमाया कि जिस तरह तुम क्यामत को भूल गए थे आज हम तुम्हें भूल जाएंगे। और एक बात सूरत नमल में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाई है, वहां लफ्ज है मकर का। मकर करना बुरी बात है या नहीं? ऐब है मकर करना, फरेब देना, मकर करना। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जैसे यहां तंजिया कहा कि तुम भूले रहे क्यामत के दिन को, आज तुम्हें जहन्नम में फेंककर भूल जाएंगे, इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मकर के लफ्ज के मुकाबले में इसकी निस्बत की और फरमाया सूरत नमल आयत नंबर 50, व मकरू मकरन, उन्होंने मकर किया। और ये कौन है? हजरत साले अलैहिस्सलाम की कौम, मताइन साले के लोग। हजरत साले अलैहिस्सलाम की कौम ने मकर किया, व मकरन मकरन, और हमने भी तदबीर की। असल लफ्ज़ मकर का ही है, लेकिन ये अच्छे मानों में भी इस्तेमाल होता है और बुरे मानों में भी इस्तेमाल होता है। मकर की निस्बत जब इंसान की तरफ हो तो उस ऐब की तरफ जो इसमें पाया जाता है। मकर किया, फरेब किया, धोखा दिया, अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात इस ऐब से बरी है। लेकिन इंसान के मकर के मुकाबले में मैं कि तुम अपनी चालें चलोगे हम भी चाल चलें। और साथ ही कुरान करीम में आगे एक जगह है जहां फरमाया कि हमारे जैसा चाल चलने वाला, हमसे बेहतर चाल चलने वाला कौन हो सकता है? तो यहां फरमाया व मकरू मकरन, उन्होंने मकर किया, व मकरन मकरन, और हमने भी एक खुफिया तदबीर की। इशारा यह है कि उन्होंने मकर किया, ऊंटनी की खूंचे काट दी और हजरत साले अलैहिस्सलाम को कत्ल करने की तदबीर बनाई। जब ऊंटनी की खूंचे काटी गई तो हजरत साले अलैहिस्सलाम ने उस दिन उन लोगों को कहा कि आज से ठीक 3 दिन के बाद तुम पर अल्लाह का अजाब नाजिल होगा। तो उन्होंने सोचा कि 3 दिन के बाद अल्लाह का अजाब नाजिल होगा, हम इसको 3 दिन से पहले पहले खत्म ही कर देते, हम इसका काम तमाम कर देते। उन्होंने ये प्रोग्राम बनाया, कुछ लोगों ने बैठकर कहा कि साले अलैहिस्सलाम को खत्म कर दो, कत्ल कर दो। इस तरफ इशारा करते हुए अल्लाह ने फरमाया कि उन्होंने तो ये मकर किया, लेकिन हम उनसे बेहतर तदबीर करने वाले थे, हमने साले अलैहिस्सलाम को भी बचाया और उन सब लोगों को भी तबाह किया। आज आप उनके इलाके को जाके देखें, मदाने साले, उनकी सारी की सारी दास्तान सुना रहा है कि कितनी ताकत वाले लोग थे और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने किस तरह उन्हें खत्म किया। फरमाया फंजुर कैफा काना आकिबतु मकरहिम, फंजुर देखिए कैफा काना आकिबतु मकरहिम, उनके मकर का नतीजा क्या हुआ, अंजाम क्या हुआ। अन्ना दम्मरनाहुम व कौमहुम अजमाइन, हमने सिर्फ मकर करने वाले उन सरदारों को नहीं बल्कि उनकी सारी कौम को भी साथ तबाह कर दिया। पूरे मदाने साले, हजरत साले अलैहिस्सलाम की वो पूरी की पूरी कौम जो कि नाफरमान थी और इस तरह शरारतें करती थी, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि उन्होंने मकर किया,
प्लानिंग की, सिर्फ सोचा कि साले को कत्ल कर दे अलैहिस्सलाम, और अल्लाह ने फरमाया कि हमने भी मकर किया, तदबीर की, लेकिन उनका मकर खवासत पर मबनी, और अल्लाह रब्बुल इज्जत का लफ्ज मकर जो है वो हुस्ने तदबीर पर है, हमने भी तदबीर की और उनका खाता है। एक लफ्ज और भी है जो दोनों मानों में इस्तेमाल होता है, लफ्ज हसद है। हसद अच्छे मानों में भी इस्तेमाल होता है और बुरे मानों में, लेकिन ये है अरबी की बात से। हमारे यहां तो हसद कहेंगे तो बात खत्म होगी ना, कि हसद हसद है बस, उसने अच्छा किया और बुरा किया। लेकिन अरबी में अच्छे के लिए लफ्ज मौजूद है और बुरे के लिए भी यही लफ्ज मौजूद है। हसद एक तो मारूफ हसद है जो हम करते हैं, किसी की नेमत देखी जल गए कट गए कि ये देखो मजे कर रहा है, किसी का बच्चा देखा खूबसूरत है, हाय वाय ये देखो कितना, उस बेचारे को नजर लगी और क्या से क्या परेशानियां बन गई, ये है हसद। और एक हसद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही हदीस में इरशाद फरमाया, ला हसदा इल्ला फिस्नतैन, दो चीजों के सिवा किसी में हसद नहीं। यहां नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि दो चीजों में हसद करना चाहिए या किया जा सकता है, इनके अलावा किसी चीज में हसद नहीं करना। तो इसका माना यह हुआ कि हसद कोई अच्छी चीज भी है। और जिन दो चीजों में हसद बयान किया वो क्या चीजें हैं? एक इल्म और दूसरा माल। लेकिन कब? जब अल्लाह इल्म दे तो उस इल्म के नूर को आगे फैलाए, उस इल्म पर सांप बनकर ना बैठ जाए, उससे सिर्फ रोटी रोजी का धंधा सीधा ना करे, बल्कि उस इल्म के जरिए दीन को भी लोगों तक पहुंचाए, आगे बढ़ाए। और वो आदमी ये कहे कि या अल्लाह जिस तरह तूने इस आदमी को इल्म दिया हुआ है मुझे भी इल्म दे, ताकि मैं भी तेरे दीन की दावत दूं, तेरे दीन की तबलीग करूं, मैं भी तेरे दीन को आगे पहुंचाऊं। एक इस आदमी पर हसद करना जायज है जो आलम है इल्म वाला है, और दूसरे उस आदमी पर हसद करना जायज है जिसके पास माल है लेकिन वो माल को अल्लाह की राह में खर्च करता है। एक आदमी के पास माल तो बहुत है लेकिन अल्लाह की राह में देने का नाम ही नहीं लेता, उसके साथ हसद किया जाएगा? उससे तो अल्लाह की पनाह मांगी जाएगी कि या अल्लाह हमें ऐसा मत बनाना। एक वाकया हदीस में मजबूर है, जो छोटे छोटे बच्चों ने बचपन में कलाम किया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कुछ बच्चों ने उस उम्र में बातें की जिस उम्र में बच्चे नहीं बोलते। ईसा अलैहि सलाम मारूम है ना, बचपन में बोले, पहले दिन वलादत के दिन मां लेके कौम की तरफ आई तो कौम ने कहा कि ये क्या, मरियम ना तू बुरी थी ना तेरे मां बाप बुरे थे, ये क्या हो गया? मरियम अलैहिस्सलाम ने बच्चे गोद वाले बच्चे की तरफ इशारा किया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वहां जिम्मेदारी ले रखी है कि तेरी इस्मत का तहफ्फुज हम करेंगे। बच्चे की तरफ इशारा किया, कौम हंसने लगी कि ये बच्चा बोल के जवाब देगा हमें जो आज पैदा हुआ है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बच्चे को बोलने की तौफीक दी, ताकत दी, बच्चे ने पहले दिन, शीरखार बच्चा पहले दिन जन्म लिया है और कहता है इन्नी अब्दुल्लाह, कुरान करीम में ये अल्फाज मौजूद है, इन्नी अब्दुल्लाह, मैं अल्लाह का बंदा हूं, आतानी अल किताब, अल्लाह ने मुझे किताब दी है, इंजील की तरफ उसी वक्त इशारा कर दिया, वजअलनी नबिया, और अल्लाह ने मुझे नबी बनाया। बकायदा पूरा मुकालमा उनके सामने आ गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस आदमी ने बचपन में बात की, इस बच्चे ने बचपन में बात की ईसा अलैहिस्सलाम ने, और एक औरत, अस्हाबुल खुदूद का वाकया यहां जुनूब में वो जगह मौजूद है, हाकिम ने ईमान लाने वालों को बहुत बड़े आग की खंदक में फेंकना शुरू किया। एक औरत ईमान की पक्की है, आगे बढ़ती है, कदम पीछे हटता है कि मैं तो जाऊं लेकिन इस बच्चे बेचारे का क्या कसूर है, इसको तो मालूम भी नहीं है कि क्या ईमान है और क्या ईमान नहीं है।
थोड़ी सी बच्चे की वजह से हिचकिचाई, अल्लाह ने बच्चे को जबान दी और कहा उम्मा ला तखाफी अंत अला हक, अम्मा डरो नहीं, मेरे समेत छलांग लगाओ, तुम हक पर हो, तुम्हें कुछ नहीं। बचपन में सही मुस्लिम के आखिर में यह हदीस मौजूद है, इस बच्चे ने बात की, एक फरमाया साहिब जुरैज, एक नेक आदमी जिनका नाम जुरैज है, एक कुटिया में एक जगह पर वो इबादत किया करते थे, माँ आई आवाज दी नहीं बोले, रब्बे उम्मी व सलाती, या अल्लाह मैं नमाज पढ़ रहा हूँ, मेरी माँ भी आ गई, जवाब नहीं दिया, दूसरे दिन भी जवाब नहीं दिया, तीसरे दिन भी माँ आई जवाब नहीं दिया, माँ ने बद्दुआ की कि या अल्लाह जब तक किसी फाहिशा औरत का मुंह ना देखे इसे मौत ना। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने माँ की बद्दुआ को कबूल कर लिया। माओ की बद्दुआओं से बचना चाहिए, जहन में रखें कि माओ की बद्दुआ खास तौर पर फौरन जाती है, कबूलियत के लिए उसे देर नहीं लगती। नेक है, पाक बाद आदमी है, इतना इबादत गुजार है कि कट कर सबसे अलग रहता है, कुटिया में इबादत में मसरूफ रहता है। माँ ने बद्दुआ की कि या अल्लाह जब तक ये फाहिशा औरत का मुंह ना देखे, यानी इस पे कोई बुराई का इल्जाम ना लगे, इसको मौत ना, इतना माँ को गुस्सा आया। और थोड़े दिनों में इलाके में गांव में उस डेरे में किसी के यहाँ हराम के बच्चे ने जन्म लिया, उस लड़की से पूछा गया ये कौन है, तो कहा कि ये उसका। अब जाहिर है कि उसे मारा गया, पीटा गया, सारा कुछ हुआ। अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से उसे ये हुक्म हुआ कि इस बच्चे के पेट में उंगली रखो और इसे कहो कि तू किसका बेटा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसने एक आदमी की बरात करना थी, बच्चे को जबान दी और बच्चे ने कहा कि मैं तो फलां भेड़ बकरियां चराने वाले गुडरिये का बेटा। मिन्नत समाजत माजरत माफी मांगी, उसका कुटिया नए सिरे से अच्छा तैयार करके दिया। इस बच्चे ने बचपन में बात की, और एक बच्चे का जिक्र मिलता है कि माँ बच्चे को लेके बैठी हुई है, बच्चा दूध पी रहा है, पास से एक सवार गुजरा बड़ी शान बान के साथ, घोड़े पर सवार है, घोड़ा कीमती है, कपड़े कीमती हैं। माँ के दिल में आया कि इतनी शान बान वाला नौजवान गुजर रहा है, कहा या अल्लाह मेरे बेटे को भी इस तरह का बनाना। माओ को अपने बेटे के मुस्तकबल की फिक्र रहती है या नहीं? पैदा होते ही ये फिक्र है कि मेरा बच्चा ये बन जाए, मेरा बच्चा ये बन जाए, इतना बड़ा मनसब मिल जाए, इतनी दौलत कमाने की जगह मिल जाए। बहुत अच्छी ख्वाहिशात होती है माओ की अपनी औलाद के लिए। माँ ने कहा कि या अल्लाह इसको इस तरह का बनाओ, और वो कोई जालिम जाबर किस्म का आदमी था। अल्लाह ने बच्चे को जबान दी, माँ का पिस्तान मुंह से निकाला, दूध पी रहा, पिस्तान मुंह से निकाला और कहा या अल्लाह मुझे इस जैसा मत बना, या अल्लाह मुझे इस जैसा जालिम जाबर किस्म का आदमी, गुनाहगार फासिक और फाजर आदमी है, या अल्लाह मुझे ऐसा नहीं। ये दो कलमे कहे और दोबारा दूध पीना शुरू कर। थोड़ी देर गुजरी, एक कनीज उसके घर वाले उसे मारते पीटते बुरा भला कहते हुए लेके जा रहे हैं, तो माँ के दिल में आया कि ये मार पीट खा रही है, कितनी पतली इसकी हालत है। दिल से वही बात निकली कि मेरा बच्चा कहीं ऐसा ना हो जाए, कहा या अल्लाह मेरे बेटे को कहीं ऐसा ना बना। तो बच्चे ने दोबारा दूध छोड़ा और कहा या अल्लाह मुझे इसी जैसा बना, क्योंकि वो ईमानदार नेक और पाक बाज औरत थी, झूठी तो मत लगा के उसको बेचारी को मारा जा रहा था। कहा कि या अल्लाह मुझे ऐसा बनाना, यानी नेक और पाक बाल बनाना। गर्ज ये कि हसद दोनों तरफ जायज है, अगर हसद दो मानों में इस्तेमाल होता है, एक बुरा जो कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों में मौजूद है, वो वाकया पूरा पूरी सूरत यूसुफ पूरी कुरान करीम में मौजूद, ये हसद हसद जो कि नाजायज है, जो कि मना है, लेकिन दूसरा हसद जायज है। और उसको उर्दू में एक ये अच्छी जगह है कि जहां उर्दू में इसके लिए दो लफ्ज अलग अलग,
हसद सिर्फ अकेला इस्तेमाल करें तो बुरा, और अगर अच्छे हसद का तर्जमा करना हो तो उसके लिए लफ्ज़ रशक है। रशक यानी मुझे तो फला आदमी पर रश्क आता है, यानी वो ऐसा अच्छा है, फला चीज पर रश्क आता है यानी मेरा जी चाहता है कि वो मुझे मिले, ये है रश्क। हसद और रशक में फर्क क्या है? हसद में ये है कि या अल्लाह इसकी ये जो चीज है जाया हो, मुझे मिले या ना मिले लेकिन इसके पास ना रहे। इसके बरक्स जो अच्छा हसद है वो नबी से फरमा रहे हैं कि माल है अल्लाह की राह में खर्च करता, ये कहता है या अल्लाह मुझे भी माल दे और खर्च करने की तौफीक दे। इल्म है, दावत और इरशाद का काम कर रहा है, आदमी कहता है कि या अल्लाह मुझे भी इसी तरह का इल्म दे, मैं भी दावत और इरशाद करूं। दोनों ने ये नहीं कहा कि इनसे छीन ले, ये रश्क है। और जो हसद है उसमें अंदर ही अंदर ये ख्वाहिश होती है कि मुझे मिले ना मिले लेकिन या अल्लाह इससे छीन ले या इसका किसी तरह भी छिन जाए। गर्ज ये कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने लफ्ज मकर दोनों तरफ इस्तेमाल फरमाया, जैसा कि निशियान का लफ्ज है उसी तरह मकर का लफ्ज भी है, लेकिन अल्लाह का मकर इसी तरह है जिस तरह के हसद रशक के मानों में होता है। और एक तीसरा मकाम है सूरह आल इमरान, वहां भी ये लफ्ज मकर इस्तेमाल किया गया है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के लिए लोगों ने प्रोग्राम बनाया, वाकया मालूम है ना, शाम का इलाका काफिरों के कब्जे में आ गया। शाम की फलस्तीन की किस्मत में पुराने जमाने से कुछ ऐसा ही आ रहा है, कभी काफिरों के हाथ कभी मुसलमानों के हाथ, कभी काफिर हाकम कभी मुसलमान हाकम। उमर फारूक रजी अल्लाह ने आजाद करवाया बैतुल मक़द्दस को, फिर ईसाइयों के यहां चला गया। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने आजाद कराया, फिर ईसाइयों के यहां चला गया, यहूदियों के यहां। और आज कहां है? आज बैतुल मक़द्दस फिर यहूदियों के यहां है। अल्लाह रब्बुल इज्जत कोई फारूक कोई अयूबी और भेजे या हम में से पैदा फरमाए? अल्लाह रब्बुल इज्जत हम में से पैदा फरमाए और हमें ये तौफीक दे कि हम अपने क़िबला अव्वल को आजाद करवाएं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उस जमीन के लोगों की किस्मत में ये मुख्तलिफ लिखा है, कभी काफिर कभी मुस्लिम, कभी काफिर कभी मुस्लिम। यहूदियों ने हाकम काफिर है और यहूदियों ने ईसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ साजिश की और कहा कि ये तो नाउज बिल्ला हराम की औलाद है, बिन बाप है, ये है वो है, और हाकिम ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करवाने का प्रोग्राम तय किया। अल्लाह रब्बुल इज्जत माय व मकरू, उन्होंने मकर किया, एक प्लानिंग एक पूरा प्रोग्राम बनाकर ईसा अलैहिस्सलाम को खत्म कराने का चारा किया। व मकर अल्लाह, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने भी तदबीर की, अल्लाह ने भी वो मकर हसन किया, तदबीर हसन की कि ईसा अलैहिस्सलाम को बचा लिया। कुरान करीम के अंदर मौजूद है कि उन्हीं लोगों में से एक आदमी की शक्ल ईसा अलैहिस्सलाम से मिलती थी, उसे उन्होंने पकड़ के सूली चढ़ा दिया और कहा कि हमने ईसा को सूली चढ़ा दिया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान करीम में फरमाया, मा कतलू हो व मा सलबू, ना इन्होंने कत्ल किया ईसा अलैहिस्सलाम को ना उसे सूली चढ़ाया, बाद शुबे हाल हो। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनके मामले को मुश्तबे कर दिया, देखा कि ये ईसा है जबकि वो ईसा नहीं थे, वो उन्हीं का एक आदमी था। फरमाया व मकरू व मकर अल्लाह, उन्होंने मकर किया और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने भी हुस्ने तदबीर से काम किया, आदमी अपना बंदा भी उठा लिया, उनका बंदा भी एक उन्हीं के हाथों मरवा दिया। वल्लाहु खैरुल माकिरीन, और अल्लाह बेहतरीन तदबीरें करने वाला है। गर्ज ये कि जिस तरह मकर के बारे में आया, जिस तरह हसद के बारे में आया, उसी तरह ही ये निसियान के बारे में भी अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ निस्बत मौजूद है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस निसियान को अपने लिए जानबूझ के इख्तियार किया और उनको वईद करने के लिए कि तुम क़यामत के दिन को भूले रहे, आज हम तुम्हें भूल जाएंगे,
लेकिन वो ऐब जो हमारे अंदर पाया जाता है भूल जाने वाला, अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहां वो ऐब नहीं है। और ये सिलसिला एक हदीस में भी आता है, सही मुस्लिम में हदीस मौजूद है, अल्लाह रब्बुल इज्जत बंदे से पूछेगा कि मैंने तुम्हें बाल बच्चे दिए, बीवी दी, औलाद दी, तूने उनका क्या किया? मैंने तेरा इकराम किया, तुझे दुनिया में इज्जत दी, मैंने तुम्हें दुनिया में बड़ी बड़ी सवारियां दी, बैल घोड़ गाड़ियां घोड़े गाड़ियां दी, तुम्हारी मातहती में जानवरों थे, तुम्हारी मातहती में इंसान थे, तुम उन पर हुकूमत करते रहे, हत्ता के इलाकों पर कब्जा रहा, इलाकों के सरदार रहे और चुंगी लेते रहे। हदीस में लफ्ज होता है कि और तुमने मक्स टैक्स जिसे हम कहते हैं, करीब करीब लफ्ज है, तो मैं चुंगी लेते रहे। ये जो आजकल भत्ता लिया जाता है, डॉन लोग अपने इलाके में तय कर देते हैं कि तुम्हें हर हफ्ते इतना देना है, हर महीने इतना देना है, वो क्या है, किस चीज के बदले में ले रहे? महज अपनी कुव्वत और अपनी बदमाशी के जोर के नतीजे से वो पैसा लेते हैं। इसी तरह कोई डॉन है, कोई रस्सागीर है, कोई फलां है, कोई फलां, मुख्तलिफ नामों से इस तरह के काम होते हैं। अल्लाह फरमाएगा कि तुम ये काम भी करते रहे और मेरे पास अब आए हो, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाएगा कि तुम्हें मेरी मुलाकात का यकीन था कि मुझे एक दिन अल्लाह के सामने जाना है, सवाल जवाब होगा, क्या मैं कहूँगा? तो वो बंदा कहेगा कि या अल्लाह, मुझे तेरी मुलाकात का कोई यकीन नहीं था। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत हदीसे कुदसी, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाएंगे فَإِنِّي أَنْسَاكَ كَمَا نَسِيتَنِي، ये सही मुस्लिम में हदीस मौजूद है। गोया के कुरान करीम में भी अल्लाह के लिए निस्यान का लफ्ज इस्तेमाल हुआ, लेकिन वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की अपनी शान के मुताबिक कि वो अपने जलालत के हवाले से आदमी को जहन्नम में फेंक के कहेगा कि हमने तुम्हें भुला दिया। लेकिन भूलना जो बीमारी है, जो ऐब है, वो नहीं। हदीस में सही मुस्लिम में भी ये लफ्ज आ गया कि अल्लाह कहेगा फहनी अनसाख कमा नसीता नहीं, अब मैं तुम्हें जहन्नम में फैल के फेंक कर तुम्हारा ख्याल छोड़ दूंगा, तुम्हें भूल जाऊंगा। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत को वो ऐब नहीं जो भूलने वाला हमारे यहां। अल्लाह ने फरमाया वकील अल्यौम अनसाकुम कमा नसीतुम लिका यौमिकुम हाजा, आज हम तुम्हें भूल जाएंगे जिस तरह के तूने आज की इस मुलाकात को क़यामत के बाद मरने के बाद उठाए जाने और यहाँ सवाल जवाब के लिए लाए जाने की मुलाकात को बुलाया हुआ था। वमा वाकुमुन नार, और फरमाया कि तुम्हारा ठिकाना जहन्नम होगा। वमा लकुम मिन नासिरीन, और तुम्हें मदद के लिए कोई नहीं पहुंचेगा, तुम्हारी मदद करने वाला कोई नहीं होगा। ज़ालिकुम बिअन्नकुम इत्तखज़्तुम आयातिल्लाहि हुज़ुवा وغرتكم الحياة الدنيا, ये क्यों होगा, जहन्नम में क्यों डाले जा रहे हैं? दो काम तुम करते रहे हो। पहला काम तुमने ये किया कि अल्लाह की आयात का मजाक उड़ाया, अल्लाह की आयात से इस्तेहजा किया। आयात आई, उन पर अमल करने की बजाय तुमने उन्हें पसे पुश्त डाल दिया और उल्टी सीधी बातें करते रहे। ये कहता है मरेगा, उठाया जाएगा, कैसे उठाए? ये फरमाया कि तुम अल्लाह की आयात का मजाक उड़ाते रहे। वगर्रतकुम الحیات الدنیا, और तुम्हें दुनिया की जिंदगी ने बहला रखा था, तुम्हें दुनिया की जिंदगी ने बहका दिया था। दुनिया की जिंदगी में तुमने जीव और जीनत, दुनिया की जिंदगी में माल और दौलत, तुम इन्हीं चीजों में लगे रहे, तुमने हमारी बात को समझा ही नहीं। فاليوم لا يخرجون منها, आज तुम में से कोई भी इस जहन्नम से बाहर नहीं निकलने पाएगा। ला युखरजून मिन्हा, उस जहन्नम से किसी को निकाला नहीं जाएगा। वला हुम युस्तातबून, और ना ही उनसे अब कोई उजर कबूल किया जाएगा। अब ये कहें कि नहीं, हमें उस वक्त पता नहीं चला, हमें दोबारा मौका दिया जाए, हम दोबारा जाएंगे, अच्छा अमल करके आएंगे। अल्लाह ने फरमाया वहां इस तरह का उजर माजरत का अब कोई मौका नहीं दिया जाएगा। ये दुनिया ही मौका है, यही जिंदगी मौका है। अगर इस जिंदगी में कुछ कर लिया तो आखिरत में मिल जाएगा, अच्छा फल मिल जाएगा, और अगर इस दुनिया को इसी तरह गुजार दिया तो फिर आखिरत में अल्लाह रब्बुल इज्जत दोबारा कोई मौका देने वाले नहीं है।
فَلِلَّهِ الْحَمْدِ, تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں. رب السماوات و رب الارض, جو کہ آسمانوں کا رب ہے اور زمین کا رب ہے, رب العالمین اور سارے جہانوں کا رب ہے. اللہ رب العزت نے آسمانوں کا لفظ جمع فرمایا اور زمین کا ایک, جبکہ میں نے کئی ایک مرتبہ ذکر کیا ہے کہ الارضین کا لفظ بھی موجود ہے, کتب حدیث میں موجود ہے, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشادات میں بعض اذکار اور دعاؤں میں موجود ہے, اور قرآن کریم نے فرمایا کہ ہم نے سات آسمان بنائے اور اسی طرح زمین, یعنی سات آسمان بنائے, سات زمینیں بنائے. اور یہ سات آسمان, بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ آپس میں ایسے ملے ہوئے, جیسے زمینیں ملی ہوئی ہیں ایسے ہی آسمان بھی ملے ہوئے ہیں, جبکہ ان کی یہ بات غلط ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج کا واقعہ اگر آپ کے سامنے ہو تو پتہ چلتا ہے کہ آپ کو پہلے آسمان پہ لے جایا گیا تو فرمایا کہ مجھے وہاں آدم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی, پہلے آسمان پر آدم علیہ السلام سے, پھر دوسرے پہ گئے اسے کھلایا گیا, پھر تیسرے پہ گئے اسے کھلایا گیا, چوتھے پانچویں چھٹے تک ہر آسمان کے لیے باقاعدہ کھلوایا جاتا رہا دروازہ. اس کا معنی یہ ہوا کہ درمیان میں فاصلہ ہے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ایک آسمان سے دوسرے آسمان تک 500 سال کا فاصلہ, اتنی لمبی مسافت. اور کچھ لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ ایسے آپس میں جڑے ہوئے ہیں. اللہ رب العزت نے سماوات کا لفظ جمع استعمال فرمایا, آسمانوں کے رب, زمین کے رب اور تمام جہانوں کے رب, اس کے لیے ہر قسم کی تعریفیں ہیں. وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اور بڑائی بھی آسمانوں میں اور زمین میں اللہ ہی کے لیے ہے. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, اور وہ غالب ہے, حکمت والا ہے. اور ایک قدسی حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کہتا ہے الْعَظَمَةُ رِدَائِي, عظمت میری چادر ہے, وَالْكِبْرِ الْعَظَمَةُ اِزَارِ, عظمت میری چادر ہے, والکبریاء رداءی, اور چادریں دونوں ایک ہے اوپر والی ایک ہے ازار نیچے والی, دونوں چادریں. فرمایا کہ ایک میری اوپر والی چادر ہے, ایک میری نیچے والی چادر ہے. فمن نازعنی واحدا منہما, ان دونوں میں سے اگر کسی نے کوئی کھینچنا چاہی, القیتہ فی النار, تو میں اسے جہنم میں پھینک دوں گا. اللہ نے فرمایا کہ عظمت میرے لیے اور کبریائی میرے لیے, اگر کسی نے کوئی بھی چیز کھینچنا چاہے, معنی یہ کہ یہ تکبر کرنا یا تکبر کا ہونا یہ میری صفت ہے, میں ساری دنیا کا خالق و مالک, کائنات کا مالک ہوں, یہ میری صفت ہے. اگر کوئی بندہ تکبر کرے گا, فرمایا القیتہ فی النار, میں اسے جہنم میں ڈال دوں گا. جو صفات اللہ رب العزت کی ہیں وہ اسی کی جلالت شان کے مطابق ہیں, اور متکبر, المتکبر, اللہ کے اسماء الحسنیٰ میں سے بھی یہ نام موجود ہے. اللہ رب العزت مجھے اور اب سب لوگوں کو اس تکبر سے محفوظ رکھے, قرآن کریم پڑھنے سننے سمجھنے اور اس کے احکام پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. اگلا درس انشاءاللہ سورۃ الدخان, سورۃ الدخان کا ہوگا باذن تعالیٰ, جو اگلے جمعرات کو انشاءاللہ ذکر کریں گے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب لوگوں کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. پچھلی مرتبہ کچھ سوال جو بچ گئے تھے, رہ گئے تھے, میں ساتھ لے گیا تھا, میں لے کے آ گیا ہوں. یہ میں رکھ لیتا ہوں, میں پھر سارا اشتہار کروں گا, یہ نیکسٹ ٹائم سے انشاءاللہ. ایک سوال تو کسی نے یہ کیا ہے کہ مقتدی ہے جو لیٹ آیا ہے, ایک رکعت یا دو رکعت نکل گئی, اب اتحیات کے لیے, آخری اتحیات کے لیے امام بیٹھ گیا, تو مقتدی کب تک ساتھ جائے, اتحیات پڑھ کے خاموش ہو جائے یا درود شریف پڑھے یا دعائیں بھی ساتھ پڑھے, یعنی اس نے تو چونکہ ابھی سلام نہیں پھیرا, امام نے اب سلام پھیر دیا, وہ اتحیات پڑھے گا, درود شریف درود ابراہیمی پڑھے گا اور اس کے بعد دعائیں بھی مانگے گا,
ये जो लेट आया है ये क्या है? जो लेट आया है जब तक इमाम के साथ है, जो कुछ इमाम कर रहा है वो सारा इसको करना होगा। पहली रकत में आए और इमाम दूसरी रकत में अतहियात बैठ गया, ये बैठेगा या नहीं? इसका बैठना बनता नहीं, लेकिन इमाम बैठ गया अब इसको बैठना होगा, इमाम खड़ा हो गया इसको खड़े होना होगा, इमाम बैठा हुआ है सलाम फेरने तक, सलाम फेरने तक इमाम के साथ रहें, और जब वो सलाम फेरे तो उठ के अपनी बकिया रखत या बकिया नमाज जो है उसको मुकम्मल करें। लिहाजा आखिरी तशहुद में जब इमाम बैठा है आपका, चाहे वो आखिरी नहीं है, आप दुरूद शरीफ पढ़िए और दुआ मांगिए, दुआएं मांगते रहिए। जब इमाम सलाम फेरेगा तो उस वक्त आप सलाम फेरने की बजाय खड़े हो जाइए। दूसरा सवाल है कि नमाज के दौरान अगर जमाई आ जाए तो क्या उस वक्त अस्तगफुरुल्लाह बोलना सही है? ये अस्तगफुरुल्लाह वैसे ही पता नहीं कहां से ले आए हैं, जमाई के लिए क्या है? अगर जमाई आती है तो मुंह बंद करो, हा की आवाज ना निकालो, और अगर ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह कोई पढ़ता है, अस्तगफुरुल्लाह का वो मकाम ही नहीं है, जगह ही नहीं है। और अगर नमाज में है तो फिर तो बिल्कुल ही नहीं, क्योंकि नमाज में जमाई आई, जमाई को रोकने की कोशिश करें और नमाज पढ़ते रहें, ये जिक्र अजकार जो बाहर वाले हैं वो नमाज में शामिल ना करें। ये पहले सवाल से मिलता जुलता सवाल है कि कादा उला में दुरूद शरीफ पढ़ना है या नहीं? चार रखतों वाली या तीन रखतों वाली नमाज है, कादा उला पहली मरतबा अतहियात बैठे दो रखतों के बाद, तो उसमें क्या पढ़ना है? अतहियात लिल्लाह है, और जब अशहदु अल्ला इलाहा पर गए तो खड़े हो गए, या आगे दुरूद शरीफ पढ़ना है, दुआएं पढ़नी है? तो इस सिलसिले में एक हदीस में ये वारद हुआ है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुछ मुतलक हदीस है कि जब भी कादा करो तो अत्तहियात और दुरूद पढ़ो, और एक हदीस में बाकायदा पहले कादा में भी अत्तहियात और दुरूद पढ़ने का जिक्र मिलता है। लिहाजा अहले पढ़ना मुस्तहब है, सुन्नत है, जायज है, बेहतर है। पहले कादा में भी दुरूद शरीफ पढ़। एक वक्त वो आता है कि कहा जाता है कि ये दुरूद के मुनकर है, कुछ लोगों के लिए है ना ता, ये कहते हैं कि ये दुरूद के मुनकर, ये वलियों के मुनकर, ये फलाह के मुनकर, और वो पहले कादम में भी दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, और ये खुद एक जगह जहां सुन्नत से साबित है वहां भी दुरूद पढ़ने को तैयार नहीं, अजान कहने से पहले जहां साबित नहीं है वहां दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर देंगे, ये दुरूद के प्यारे और वो दुरूद के मुनकर। ये आपके अपने बनाए हुए पैमाने हैं सारे। दुरूद शरीफ पढ़िए पहले कादा में भी, और अगर इमाम ज्यादा वक्त नहीं देता, अमूमन ऐसा होता है कि इमाम जो है वो अतहियात मुकम्मल किया, इमाम ने कहा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद और सादिक खड़ा हो गया। अल्लामा इब्न बाज रहमतुल्लाह ने लिखा है कि अगर कोई सिर्फ इतना भी कह ले तो उस पर दुरूद का इतलाक हो गया कि उसने नबी पर दुरूद भेजा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद क्या माना है? क्या अल्लाह हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेज। और अगर आगे कोई चार लफ्ज कह सकता है, अब इमाम ने अल्लाह अकबर कहा जहां तक गया है खड़ा हो गया। और अगर अकेला है तो चाहे दुरूद इब्राहिमी पढ़ के उठे, चाहे मुख्तसर सा कोई दुरूद पढ़ ले, कोई हर्ज नहीं है। पैंटों को टखने के नीचे रखने के बारे में पूछा गया है। पैंट है, हमारे बाद लोग मस्जिद में आते हैं, मस्जिद की सीढ़ियों पे आके पाऊँ ऊपर वाली सीढ़ी पे रखा, एक पैंट को फोल्ड किया, फिर दूसरा रखा उसे फोल्ड किया, और बड़ी शान से मस्जिद में आ गए कि अब हम नमाज पढ़ेंगे, हमारे टखने नंगे होंगे। टखने नंगे रखने की हदीस दिमाग में है, लेकिन कब रखने हैं, कहाँ रखने हैं, ये दिमाग में नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मा असफल मिनल काबैन फहुवा फिन्नार, जिसका कपड़ा टखनों से नीचे गया फहुवा फिन्नार, वो जहन्नम में गया। कहीं वक्त लिखा हुआ आया इसमें?
कि जिसने नमाज में टहने नंगे ना रखे, जिसने फलावत, कोई मुतलकन आदमी का मर्द का लिबास ये होना चाहिए कि उसके हर वक्त टहने नंगे रहे। लेट गया है कोई बात नहीं, बैठा हुआ है कोई बात नहीं, आदमी खड़ा हो उसका लिबास ऐसा होना चाहिए कि वो टहने से नीचे न जाए। ये है मसनू। और ख्वातीन के लिए इसके उल्ट है, ख्वातीन का पूरा जिस्म पर्दा है। नमाज पढ़े तो हाथ और चेहरा, अगर गैर महरम नहीं है तो वो नंगा करते हैं, बालों को फिर नहीं, सर और बालों को छुपाए, चेहरा और हाथ नंगा रख सकती हैं। और कोई ऐसा कपड़ा पहनना चाहिए लंबा जो पांव को ऊपर के हिस्से को सारे को ढांप के रखे। औरत के लिए लंबा लिबास इस्तेमाल करना, हत्ता के पांव से एक बलिश्त लंबा भी हो तो ठीक। औरत को कहा गया था कि लंबा लिबास पहने, उसने छोटा कर दिया, और मर्द को कहा गया था कि छोटा पहनने, उन्होंने लंबा कर दिया। ये पैंटें लंबी हो या छोटी हो, आपने इनको अपने मेयार पर बनाना है। दुकान से पैंट आई लंबी है, कटवाइए, 5 रियाल लेते हैं टेलर, वो आपको अल्ट्रेशन करके दे देंगे। और अगर आप खुद सिलवाते हैं तो सिलवाते वक्त जब आप नाप देते हैं टेलर को, तो उसे कहें कि भाई हमारा नमाज वाली पतलून होनी चाहिए। नमाज वाली पतलून के लिए आपको फर्स्ट क्लास वही सही साइज बना के देगा जो नमाजियों का होना चाहिए। आप जब जाके उसको वो फीता लटकाते हैं, फीता जमीन के साथ लगाया, और आप खुश हैं कि जबरदस्त पैंट बनेगी, ये बहुत बड़ा गुनाह है। जिस जिस गुनाह पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अजाब के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, उसे कबीरा गुनाह कहा गया। तो गोया टखनों से लंबा कपड़ा पहनना कबीरा गुनाह है। दुरूद शरीफ के बारे में ही एक सवाल यह भी है कि सजदे में दुरूद पढ़ सकते हैं या नहीं। सजदे में दुरूद की जगह नहीं है, सजदे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, अकरब मा यकूनुल अब्दु मिन रब्बिहि वहुवा साजिद, बंदा अपने रब के करीब तरीन उस वक्त होता है जब सजदे में हो। उस वक्त दुआएं मांगने की कोशिश करो, अपने लिए दुआएं मांगो। फकामिनुन अन युस्तजाब लहू, ये मकाम ये वक्त ऐसा है, ये जगह ऐसी है कि यहां दुआ की हुई कबूल हो जाती है। दुआएं मांगने की जगह है, दुरूद के लिए नमाज में जगह मौजूद है, दुरूद को वहीं पढ़ो। आखिरी सवाल है कि अगर किसी को जनाजे की दुआ नहीं आती तो क्या करेगा। ये अपने किसी अजीज को दफन करने के लिए गया, जनाजा गाह पहुंच गया, और अब उसको आखिरी तोहफा ये देना है कि इसके लिए अच्छी दुआ करके इसको रुख्सत करे, और इसको दुआ ही नहीं आती, क्या तोहफा देगा। अगर किसी की बीवी फौत हो जाए, बीवी को जाते हुए क्या तोहफा देके भेज रहा है, मुझे दुआ ही नहीं आती। किसी बीवी का शौहर फौत हो जाए, दुआ नहीं आती। बहन का भाई फौत हो जाए, माँ का बेटा, बेटे की माँ फौत हो जाए, कितने प्यारे रिश्ते हैं लेकिन आखिर में देने के लिए कुछ नहीं। कितना बड़ा अलमिया है, दुनिया भर के उलूम सीख लिए, दुनिया भर के गाने याद कर लिए, लेकिन ये 2-4 लफ्जों की दुआ है ये याद करने के लिए तैयार नहीं है। और कई हमारे भाई कहते हैं कि जी अब जबान मोटी हो गई है, अब याद नहीं होता। ये दुआ याद नहीं, बाकी सब याद हो रहा है, दुआ याद करने के कहो तो कहेंगे अब जबान मोटी, यानी उम्र ज्यादा हो गई अब दुआ याद नहीं। जिस तरह बाकी उम्र को याद करते हैं, इसी तरह जनाजे की दुआ को याद करने की कोशिश करें, याद रखें। और एक बहाना कहते हैं कि याद तो की थी, अब याद नहीं। भाई क्यों, कभी कभार कोई मरता है, अब तुम्हें दुआ याद कराने के लिए रोज दूसरे दिन आदमी एक मारा जाए और कहा जाए कि आओ जनाजा पढ़ो ताकि तुम्हारी दुआ रिपीट होती रहे, वैसे ही मौका बमौका आदमी जो चीजें याद रखने वाली हैं उनको याद करता रहता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझे और आप सब लोगों को नेक अमल की दुआ।